तो हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ले जाने वाला हूँ यार एक ऐसी जगह जिस जगह है जहाँ अभी भी भूत दिखाई देता है। तो यार हमारे चैनल पर अगर आप नहीं आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑल को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले और भी वीडियो का नोटिफिकेशन अप टू डेट मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आज उस जगह ले जाते हैं जिस जगह आपको भूत हम ओरिजिनल में दिखाई देते हैं। तो चलिए उधर ही ले जाते हैं, वहाँ पे हम ले जाएंगे। वहाँ पे जो लाइट जल रहा है ना, वहाँ पे उसी जगह ले जाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, अगर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो यार उस जगह आज हम ले जाने वाले हैं यहाँ पे, वहाँ पे देख सकते हैं, वहाँ पे उस जगह उसी जगह एक भूत दिखाई देता है। तो वहाँ पे अभी जाएंगे तो वहाँ पे कुछ न कुछ दिखाई देता है। वहाँ पे लाइट जल रहा है, देख रहे हो वहाँ पे। देखिए एक आदमी जाने के जैसा आपको दिखाई दे रहा है वहाँ पे देख सकते लाइट के पास एक आदमी आपको दिखाई दे रहा है। वहाँ पे पता नहीं क्या चीज़ है, देख लीजिए वहाँ पे वो जा रहा है। वहाँ पे वो देखिए वहाँ पे लाइट है। रब छिप के वो देखिए वहाँ पे देखिए, उस लाइट के पास देखिए वहाँ पे दिखाई दे रहा है। वहाँ पे एकदम देख सकते वहाँ धुंधला टाइप में आ रहा है कुछ। ये देखिए इधर जा रहा है, इधर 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 इधर, देखिए इधर इधर। उस पेड़ से वहाँ पे पेड़ है, कुछ अजीब तरह का आवाज दिखता है, दिखाई देता है। थे गाइस यार यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए यार उसी जगह ले जाते हैं आपको हम। देख सकते हैं वहाँ पे, यहाँ पे बहुत ज़्यादा झूठ है। यहाँ पे देख सकते हैं इस जगह यहाँ पे है ना, यहाँ पे कुछ पुराना घर जैसा बना हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे पेड़ है। आपको पेड़ शायद दिखाई नहीं देगा लेकिन मैं सामने जूम करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ये पेड़ है, ये सूखा वाला पेड़ है। यहाँ पे देख सकते हैं, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा झुंड है। यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा झुंड है। और वहाँ पे देख सकते हैं आगे, वहाँ पे लाइट जहाँ जल रहा है वहाँ पे देख सकते हैं, देख रहे हैं वहाँ पे आपको हल्का हल्का धुंधला धुंधला कुछ दिखाई देगा। वहाँ पे देख सकते हैं, वहाँ पे देख रहे हैं, वहाँ पे धुंधला दिखाई दे रहा है। वहाँ पे देख सकते हैं, वहाँ पे वो उधर देखिए वहाँ पे वो। यहाँ पे हम जिस जगह खड़ा हुई थी यहाँ पे देख सकते हैं, वहाँ पे अक्सर दिखाई देता है। उस जगह पे देख रहे हैं, यहाँ पे अक्सर कुछ दिखाई देता है। और अभी बहुत ही वहाँ पे कुछ आवाज आ रही है। यहाँ से झूठ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ अजीब तरह का आवाज आ रहा है। यहाँ पे हमेशा इसे गाते ही रहता है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखा दे सकते हैं। और सुनिए कुछ आवाज सुनाई दे रही है। यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ठंड है, ठंड का मौसम है बहुत ज़्यादा। सुन रही है यहाँ पे, वहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा, वहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा, वहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको हम दिखा सकते हैं, वहाँ पे दिखाई दे रहा कुछ। वहाँ पे यहाँ पे खूंटा दिखाई दे रहा है आपको। इसका सीधा में देखिए, देखिए इसका सीधा में कुछ दिखाई दे रहा, लाइट जल रहा है। उधर भी देखिए, तो ये गाइस यहाँ पे बहुत ही अजीब तरह का आवाज दिखता है। अगर आप नहीं देखे तो अभी वहाँ में जाने की ताकत नहीं यार, क्योंकि वहाँ पे बहुत ही अजीब तरह का आवाज सुनाई दे रहा है। आपको शायद सुनाई दे रहा है चाहे नहीं। तो गाइस वहाँ पे, तो यार वीडियो पे बने रहिएगा। वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर कमेंट कीजिए ताकि मैं आपको इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेशन अप टू डेट लाते रहता हूँ। यार तो उस पेड़ के पास, पेड़ पर जाने के लिए ताकत नहीं है, मुझे हिम्मत नहीं जुटा रहा है कि मैं वहाँ पे जाऊँ। देख सकते हैं लाइट भी थोड़ा सा धूमिल जल रहा है यहाँ पे, देख रहे हैं ना। लाइट भी थोड़ा ऊंचा नीचे जल रहा है, देख रहे हैं। यहाँ पे इस लाइट को भी देखिए, यहाँ पे लाइट को देख रहे हैं। इस लाइट भी अजीब तरह का आवाज दिखाई दिखाते हैं। यहाँ पे लाइटवा भी कुछ अजीब तरह का बर रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं।
देख रहे हैं। देखिए